हेलो दोस्तों, डेटा सानू के एक नए एपिसोड में मैं मन में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं मेक इन इंडिया के एक पावर बैंक एमआई के पावर बैंक MI 2i जो इंडिया एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट है। ये 10,000 mAh का पावर बैंक मुझे अमेजन पर बिल्कुल फ्री में मिला। ये वीडियो आखिरी तक देखते रहिए। मुझे कैसे फ्री में मिला मैं आपको आखिरी में ये ज़रूर बताऊँगा सीक्रेट। इसमें आप देख सकते हैं MI का A1 को आप 2.2 बार चार्ज कर सकते हैं, आईफोन 7 को आप 3.5 बार चार्ज सकते हैं। ये एक फास्ट चार्जिंग पावर बैंक है तो ये मुझे बहुत ही अच्छी लगा। नीचे की तरफ आपको स्क्रैच करने के लिए मिल जाता है जिसके आप जान सकते हैं कि पावर बैंक ओरिजिनल है या पावर बैंक डुप्लीकेट है। इसको सिंपल से आप वेबसाइट में जाकर आप जान सकते हैं। पावर बैंक को बॉक्स से खोलने से आप सिंपल से देख सकते हैं। बॉक्स के अंदर सिंपल सा एक पेपर वाला बॉक्स है। नीचे की तरफ आपको नीचे में एक मिल जाता है डॉक्यूमेंटेशन गाइड जिसको ये पावर बैंक को कैसे यूज करना है और सेफ्टी के बारे में कुछ पावर बैंक के बारे में बताया हुआ है। ये पावर बैंक बहुत ही अच्छा लगा मुझे। इस प्राइस सेगमेंट में 799 रुपीज़ में ये पावर बैंक आ रहा है। आप पावर बैंक को खोल कर देख सकते हैं। इसके तरफ आपको सिंपल से आपको कुछ नहीं मिलता है। इसके अंदर आपको सिर्फ एक USB केबल मिलता है। मतलब आपको खुद से अडाप्टर खरीदना होगा या खुद से आप अडाप्टर होगा तो इसको ये पावर बैंक को चार्ज करना पड़ेगा। इसका क्वालिटी देख सकते हैं। जो USB केबल मिलता है बहुत ही अच्छे क्वालिटी वाला आपको USB केबल इसमें मिल जाता है। तो एक अच्छी बात है कि पावर बैंक में आपको भी आजकल अच्छे क्वालिटी वाला USB केबल आपको मिल सकता है। हालांकि इसमें साइज़ थोड़ा छोटा है। इसमें खोल कर देख सकते हैं सिंपल सा पावर बैंक है। आपको सिंपल से ये हैवी फीलिंग नहीं होता, बिल्कुल लाइट वेट पावर बैंक है। इसका जो नीचे की तरफ आपको जो पेपर मिलता है मैं उसको हटा देता हूँ। ये पावर बैंक आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। मतलब ये पावर बैंक आपको 15 वाट का मैक्सिमम आउटपुट आपको देगा। ये आपको तरफ नीचे की तरफ से लिखा हुआ है 10,000 mAh का पावर बैंक। ये पावर बैंक का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। वहाँ से जाकर ये पावर बैंक को आप सिंपल से फ्लिपकार्ट में हो या अमेजन पर आप परचेज भी कर सकते हैं। नीचे की साइड आप देख सकते हैं इसमें आपको USB टाइप A to A केबल वाला मिल जाता है। इसमें आपको माइक्रो USB केबल मिलता है चार्जिंग और चार्जिंग के लिए। इसके साथ आपको जो USB टाइप A पोर्ट मिलता है इसके साथ आप कनेक्ट करके मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। ये हमारा देख सकते हैं मैं ASUS वाला पावर बैंक। हालांकि ये मोबाइल मेरा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है तो मैं सिंपल से आपको ये कनेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन लाइट आ चुकी है। मतलब ये पावर बैंक आपको सही से काम कर रहा है। मैं ये पावर बैंक को फास्ट चार्जिंग मोबाइल के साथ भी कनेक्ट किया हूँ जो बहुत ही अच्छी तरह से ये पावर बैंक को मोबाइल को चार्ज करता है। तो ये अच्छी बात है। दोस्तों ये पावर बैंक मुझे मिला एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू। मैं जो आपको कुछ लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ये पावर बैंक का आप जाकर कुछ परचेज करते हैं तो मेरे चैनल में कुछ हेल्प हो जाता है। तो इससे मुझे ये पावर बैंक मिला है। तो ये पावर बैंक मुझे हाथ से 1 रुपये भी नहीं पड़ा। मैं आपको ये पावर बैंक की भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं और मेरे चैनल की भी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है आपकी परचेज करने से। थैंक फॉर वॉचिंग, बाय बाय।